वेलकम टू माय अनदर मीशो अनबॉक्सिंग सीरीज़। तो आज मैंने मंगाया है एक सॉल्ट कंटेनर अपने किचन के लिए, क्योंकि मेरे पास जो सॉल्ट कंटेनर है वो ट्रांसपेरेंट, और ट्रांसपेरेंट में सॉल्ट नहीं रखनी चाहिए। तो मैंने ये वुड का मंगाया है। एंड इसकी पैकिंग तो इतनी सुपर सॉलिड आई थी कि कहने का ही नहीं। मुझे काफ़ी टाइम लगा, मेहनत भी लगा खोलने में। तो ये बिल्कुल जैसे पिक्चर में दिया गया था ना, बिल्कुल वैसा है ये। इसके कैप पे सॉल्ट लिखा गया है एंड इसमें छोटी सी चम्मच भी है। और इसका जो ओवरऑल लुक था ये मुझे बड़ा पसंद आया, और इसकी जो एक लॉक सिस्टम है ना, बड़ा प्यारा लगा मुझे। ये ना 2 मैग्नेट्स दिए हुए हैं यहाँ पे, एंड सेम कैप पे भी है। तो जब हम इसे ऐसे फिक्स करते हैं ना, ये काफ़ी टाइटली फिक्स हो जाती है। तो मिलते हैं